पहले मैंने सबसे पूछा अंशुमान किधर है, तो बोले यहाँ कोई अंशुमान बंशुमान नहीं अरे है। खाली अंशुमन पूछेगा तो बहुत है इधर, अवार्ड अंशुमन पूछेगा तो पता चलेगा ना। अवार्ड अंशुमान? हाँ, इसके पीछे कहानी है, सुना क्या? नहीं। घाट मालूम है? नहीं। गिर गर्दन घाट। गिर गर्दन घाट? अरे घाट बोलेगा तो ऐसा घाट, हाँ। उसमें बड़ा बड़ा मतलब हाँ। 3 हाथी जितना लश्कर का रोड रोलर लेके मैं ये ढलान की ओर जा रहा था और सड़क पूरी बर्फ से लदी हुई थी। रोड रोलर कभी इधर चले कभी उधर चले, कभी इधर चले कभी उधर चले, दोनों तरफ से खाई। तू नीचे देखेगा ना तेरे को लगेगा तो ये